हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो दोस्तों आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही शानदार होने वाला है, क्योंकि मेरे पीछे में आप देख सकते हैं कि कितना शानदार नज़ारा है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, मेरे पीछे में आप देखिए चारों तरफ जो है जंगल से घिरा हुआ एरिया है और बीच में जो सड़क जो है वो क्रॉस कर रहा है। तो यहाँ का जितना भी नज़ारा है दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। बने रहिएगा हमारे साथ हमारे ब्लॉग पे, और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का जो ब्लॉग है उसको शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का ये ब्लॉग आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कमेंट एंड शेयर करके बताइएगा। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आज का जो ब्लॉग है वो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके सामने का जो बेल आइकन है उसको हिट कर दीजिए, ताकि फ्यूचर का जितने भी नए नए वीडियोज़ का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक डायरेक्टली पहुँचता रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए ब्लॉग में नए वीडियो के साथ और एक एक्साइटेड जर्नी में।